अगर आपका एक फ्रिज का डोर पूरी तरीके से नहीं लग पा रहा तो ये वीडियो आप लोगों के लिए देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा अगर आपका डोर पूरी तरीके से नहीं लगता तो किस प्रकार से आप उसे सही कर सकते हो। ये प्रॉब्लम आपका इजीली सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि मैंने 2 वीडियो जो बनाया था उस 2 वीडियो में आप लोगों को अच्छा खासा प्यार मिला है। इसी कारण से मैं ये तीसरा वीडियो आप लोगों के लिए बनाना ज़रूरी समझ रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस तरह मैंने जो फ्रिज में एक्सपेरिमेंट किया था 2 वीडियो में, उसमें आप लोगों को मैंने अलग अलग प्रॉब्लम का अलग अलग सोल्यूशन बताया। मतलब प्रॉब्लम ये था कि डोर पूरी तरीके से नहीं लग पा रहा था और उसका सोल्यूशन मैंने अलग अलग तरह से बताया दोनों वीडियो में। इसलिए मैं तीसरा वीडियो बना रहा हूं ताकि आप लोगों का, जिन लोगों का ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, वो ये वीडियो देख करके इजिली ये प्रॉब्लम उनका सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि ये मैं प्रैक्टिकली आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि ये एक और प्रॉब्लम है, एक और रीज़न है जिसकी वजह से भी आपका फ्रिज का डोर पूरी तरीके से नहीं लग पाता है। क्योंकि मैंने खुद से ही देखा है, 2 वीडियो में अलग अलग तरह से बताया और ये तीसरा वीडियो में अलग तरह से ये प्रॉब्लम दिखाऊंगा और उसका सोल्यूशन भी बताऊंगा। चलिए, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो, चलिए टाइम वेस्ट ना करते वीडियो को शुरू करते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स इलेक्ट्रोलक्स सिंगल डोर का फ्रिज है। इसी फ्रिज में मैंने 2 बार एक्सपेरिमेंट करके आप लोगों को दिखाया था कि अगर आपका फ्रिज का डोर पूरी तरीके से नहीं लग पाता तो किस प्रकार से आप उसे ठीक कर सकते हो। 2 वीडियो मैंने बताया था और ये मैं तीसरा वीडियो बना रहा हूँ। तीसरा वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने एक और प्रॉब्लम इसमें देखा है जो कि मुझे लगा कि आप लोगों को बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर जिन लोगों का ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है उन लोगों के लिए, ठीक है। क्योंकि ये प्रॉब्लम अगर वो लोग देख लेते हैं तो उनका भी ये प्रॉब्लम इजीली सॉल्व हो जाएगा, वो भी ज़्यादा परेशान नहीं होंगे, उनका भी फ्रिज का डोर इजीली तरीके से लग पाएगा, ठीक है। तो मैंने इस प्रॉब्लम को देखा तो मैं भी थोड़ा शॉक हो गया कि हाँ, इसमें बहुत बारीकी चीज़ का फॉल्ट रहता है। आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये जो रबर है हमारा पूरी तरीके से गंदगी से भरा हुआ है, डस्ट पूरा बीट में भरा हुआ है। ये डस्टिंग की वजह से जो हमारा रबर रहता है वो पूरे तरीके से हार्ड हो जाता है। तो हार्ड होने से प्रॉब्लम क्या होता है? हार्ड होने से प्रॉब्लम ये होता है कि हमारा जो फ्रिज का डोर है पूरी तरीके से हमारा नहीं लग पाता। ये चारों बीट में होता है, मतलब चारों कोना कोना में इस टाइप का डस्टिंग भर जाता है, जो मैंने ये अपने फ्रिज में देखा था। तो मैंने यही सोचा कि ये जो प्रॉब्लम मेरे साथ हो रहा है ये आपके साथ भी कभी ना कभी हो सकता है 2 साल 3 साल के अंदर। तो मैं यही चाहूँगा आप लोगों को ये प्रॉब्लम समझना चाहिए और इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर सकते हो, किस तरह से आपका इजीली ये फ्रिज का डोर लग पाएगा, वो चीज़ भी आप लोगों को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। यहाँ देख सकते हो पूरे तरीके से हमारा जो बीट है, फ्रिज का बीट कि जो रबर रहता है गैस्केट, उसमें पूरे तरीके से हमारा गंदगी भर चुका है। आप इजली यहाँ पर देख सकते हो। उससे प्रॉब्लम हमारा देख सकते हो क्या हो रहा है, ये पूरे तरीके से हमारा डोर नहीं लग पाता है। बार बार ये हो रहा है कि हमारा डोर नहीं लगने से क्या होगा, आपका ये प्रॉब्लम होगा। तो अब मैं सोल्यूशन आप लोगों को बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए, आप लोगों को सिंपली से एक नॉर्मल शैम्पू ले लेना होगा, ठीक है। अब इस प्रॉब्लम को मैं आप लोगों को सॉल्व करके दिखाऊंगा, क्योंकि ये प्रॉब्लम सॉल्व होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपका कूलिंग आपको पूरी तरीके से मिलेगा। और यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक पानी लिया है जो कि और उसमें थोड़ा सा मैंने शैम्पू डाला है, थोड़ा सा पानी में, एक गिलास में, और हमारे पास एक ब्रश है, ठीक है। ये कुछ चीज़ों का आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगा, इसी चीज़ से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। कैसे होगा वो वीडियो पे बने रहिएगा। वीडियो थोड़ी लंबी होगी लेकिन हाँ, इससे आपका सोल्यूशन पूरी तरीके से हो जाएगा अगर आपका प्रॉब्लम होता है तो किस प्रकार से मैं अभी आप लोगों को ठीक कर रहा हूँ वो भी मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो सरफ मतलब कि मैंने अब शैम्पू ले लिया है, जो कि शैम्पू से फेन थोड़ा बना लिया। अब ब्रश ले लिया हूँ। तो इस ब्रश से आपको इसी प्रकार से सही करना है, इस गंदगी को मतलब ठीक करना है, पूरे तरीके से निकाल देना है। किस तरह से निकालना है ताकि आप लोगों को थोड़ा सा भी डस्ट न रहे, तो आप वीडियो पे बने रहिएगा, ठीक है। इसमें मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आपका ज़रा सा भी इसमें डस्ट नहीं रहेगा। और अगर आप ये पानी ले रहे हो तो थोड़ा मतलब कि गर्म पानी ले लोगे, हल्का गर्म पानी, तो आपका उससे बहुत फ़ायदा होने वाला है। जो आपका गैस्केट रहेगा वो थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाएगा। यहाँ डस्टिंग देख सकते हो किस प्रकार से इसमें डस्टिंग निकल रहा है, गंदगी पूरा तरीके से यहाँ पर भरा हुआ है फ्रेंड्स, देख सकते हो किस प्रकार से। तो इस गंदगी हम लोग पूरे तरीके से निकालेंगे, ठीक है। तो मैं यही चाहूँगा अगर आप ये काम करोगे इसको डस्टिंग निकालने का, तो आपको जल्दी नहीं करना, ठीक है, अकबकाना नहीं है, क्योंकि इसे आराम से आपको काम करना है। पूरे तरीके से गंदगी निकालना चाहिए। कम से कम सप्ताह में एक बार इसे इस तरह से आप काम कर दोगे तो आपका ये प्रॉब्लम कभी नहीं आ सकता है, ठीक है। तो आपको सप्ताह में एक बार ध्यान देना है कि हमारा गैस्केट जो रहता है इसमें रबर में पूरे तरीके से गंदगी आ गया है नहीं आ गया। अगर गंदगी आता है तो बस इसी प्रकार से आपको इसको ठीक कर देना है। इस प्रकार से अगर आप ठीक कर दोगे तो आपका ये प्रॉब्लम कभी का कभी नहीं आएगा। इसलिए आपका हमेशा ये डोर लगते रहेगा। आप देख सकते हो किस प्रकार से हम लोग इसको निकाल रहे हैं गंदगी को। और 2 गिलास अब हम लोग ले लिए, क्योंकि एक से हम लोग गंदा निकाल रहे हैं, मतलब गंदगी को धो रहे हैं, और दूसरे गिलास से हम लोग वो जो शैम्पू था उससे हम लोग इसे साफ़ कर रहे हैं। तो इसी प्रकार से आपको भी करना है। यहाँ देख सकते हो कि हम लोग ऊपर से जो साफ़ किए फिर भी इसके बीट के अंदर गंदगी भी भरा हुआ है।
आप बारीकी से देखिए, इसलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कभी भी आप काम करोगे तो आप इसलिए आपको आराम से काम करना है। इस तरह से आप देख सकते हो बीट के जो अंदर ये गैसकेट के बीच में उसमें गंदगी अभी भी भरा हुआ, तो उसे भी हम लोग क्लीन कर देंगे, बहुत ईजिली तरीके से क्लीन होगा। अब हम लोग समझिए कि हाँ उस जगह पर हमारा गंदगी भरा हुआ है, तो अब हम लोग क्या करें कि उसे भी निकाल रहे धीरे धीरे करके। बहुत आहिस्ता आहिस्ता और आराम से आपको करना है, जल्दबाजी में काम नहीं करना है। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा काम को आपको इस प्रकार से करना है कि काम को भी लगे कि हाँ आप उसे कर रहे हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको काम करके मतलब करना है, ताकि आपको जो गंदगी रहेगा वो पूरे तरीके से निकले और आपका डोर का ये प्रॉब्लम है वो इजीली तरीके से सॉल्व भी हो जाए। तो अब हम लोगों ने क्या किया, इस डोर को पूरा तरीके से ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद अब हमें क्या करना है कि इसमें अच्छे तरीके से साफ़ करना है, जिस प्रकार से मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। क्योंकि मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि ऊपर ऊपर बीट की तरफ, लेकिन आप जब काम करोगे तो मैं अगर चारों बीट को साफ करता तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा होने वाला था। तो मैं आपको नॉर्मली दिखा रहा हूँ ये तरीका किस प्रकार से आपको काम करना है। तो आप जब इसको सही करोगे रबर को, तब को पूरा कोना करना, मतलब चारों तरफ आपको रबर को साफ करना है और इस तरह से कपड़ा से आपको पोंछ देना है, ठीक है। तो कपड़ा से पोंछ दे रहे हैं हम लोग पूरे तरीके से, और इसका जो ये प्रॉब्लम था वो अब सॉल्व होने वाला है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक और रीज़न बताऊंगा, इस प्रकार से अगर कपड़ा से पोंछ देते हो इस बीट को साफ करके, लेकिन आपका ये एक प्रॉब्लम फिर से आपको आ सकता है। तो आपको क्या देखना है, वही बीट जो मैंने अभी कुछ देर पहले दिखाए थे कि उसमें गंदगी है या नहीं है, क्योंकि ये आपको जानना ज़रूरी है। यहाँ देख सकते हो अभी भी ये जो गंदगी था वो पानी के टाइप का यहाँ बन करके अभी भी अंदर में है, तो इसे भी हम साफ़ करेंगे पूरी तरीके से, क्योंकि साफ़ मतलब पूरी तरीके से होना चाहिए, ठीक है। अगर पूरी तरीके से साफ़ नहीं होता तो आपका काम बेहतर तरीके से नहीं हो पाया है। तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि इस बीट को भी अंदर अंदर साफ़ कर रहे हैं। आपको भी बस इसी प्रकार से काम करना है। काम को आपको जल्दबाजी नहीं करना है कि ऐसा नहीं कि जल्दी में हम क्या करें, थोड़ा सा रह गया यार कोई दिक्कत नहीं, तो उससे प्रॉब्लम ये होगा कुछ दिनों बाद ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और कहीं ऐसा ना हो कि आपको गैसकेट पूरा चेंज करना पड़े, मतलब पूरा रबर ही चेंज करना पड़े, तो उससे ये प्रॉब्लम आपको हो जाएगा। लेकिन ओरिजिनल जो सामान रहेगा आपका ये रबर वो हट जाएगा, उसका मार्केट का आपका लग पाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो हम लोग बीट भी साफ कर रहे हैं। राइट साइड का जो बीट है यहाँ पर उसे भी हम लोग साफ़ कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर भी डस्टिंग पूरी तरीके से भरा हुआ था। मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा ये वीडियो में कि आप लोगों का किस प्रकार से इसमें डस्टिंग था और अब कैसा हो गया, वो दोनों चीज़ मैं आप लोगों को अभी दिखाऊंगा। तो यहाँ देख सकते हो हम लोग पूरी तरीके से इस कपड़ा से इसको साफ़ कर रहे हैं। काम बस इसी प्रकार से करना है जिस प्रकार से मैंने आप लोगों को बताया, ये प्रॉब्लम आपका ईजिली सॉल्व हो जाएगा, उसमें कोई तरह का दिक्कत नहीं। अब देखिए आपको किस प्रकार से यहाँ पर दिख रहा है, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ देख सकते हैं ये पूरी तरीके से क्लीन हो गया, अंदर का बीट भी। और उस समय फ्रेंड्स आप देख सकते थे उस समय आपको किस तरह से दिख रहा था, पूरा गंदगी अंदर में भरा हुआ था। लेकिन अब जो था वो पहले से पूरा तरीके से चेंज हो चुका है। मतलब अब जो हमारा रबर है ये गैसकेट वो अब ईजिली हमारा लग सकता है। जो डोर का ये प्रॉब्लम था वो भी अब हमारा सॉल्व हो जाएगा। जिस तरह से पहले हमारा डोर पूरी तरीके से नहीं लग पा रहा था, अब यहाँ पर देख सकते हो साफ इस प्रकार से हो गया है कि हमारा डोर अब इजीली लग जाएगा, ये प्रॉब्लम हमारा इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो मैं यही डिटेल हमेशा देता हूँ, यही जानकारी अच्छा तरीके से देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो ये पूरा क्लीन हमारा हो चुका है और हमारा साफ भी हो गया है। तो हमारा वो प्रॉब्लम नहीं रहा जिस तरह से पहले प्रॉब्लम था। मैंने क्या किया, थोड़ा समय दिया, थोड़ा समय देने के बाद ये प्रॉब्लम को इजीली सॉल्व कर दिया। आपको भी तो थोड़ा समय देना है। समय देने के बाद इस प्रकार से अगर आप काम करते हो तो ये प्रॉब्लम आपका इजीली सॉल्व हो जाएगा, डोर का प्रॉब्लम, और इजीली आपका डोर लग पाएगा। तो यही डिटेल के बारे में मुझे बताना था। अगर ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही।